हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? हम ठीक हैं। निकुंज, आप ठीक हो? ठीक हो? सबसे पहले निकुंज का नंबर है। आप क्या लेकर आए हो? बाइक। आप बाइक लेकर आए हो। देखो बच्चों, ये निकुंज का बाइक है। अरे वाह, ये कितना सुंदर बाइक गाड़ी है। देखो, चलो चलो इसको चला कर देखते हैं। टेन टेन, ये तो एकदम ब्रांड न्यू गाड़ी है। अरे भाई, ये कितना सुंदर गाड़ी है। देखा बच्चों? हाँ हाँ, नीचे चला कर दिखाएं। चलो चलो, ये देखो। और अब राघव का नंबर है। राघव, आप क्या लेकर आए हो? जल्दी से बोलो। मैं ये लेकर आया। आप हेलीकॉप्टर लेकर आए हो। ये देखो बच्चों, राघव तो हेलीकॉप्टर लेकर आया हुआ है। देखो, ये तो ग्रीन कलर का है। अरे बाप रे बाप, इसके अंदर बच्चों कितने सारे पंख हैं। और अब आने वाला है निहाल का नंबर। आप देखो निहाल, आप क्या लेकर आए? जल्दी से बोलो। मैं ट्रैक्टर। अरे वाह, ये रेड कलर का ट्रैक्टर गाड़ी लेकर आया है। निहाल, इधर लेकर आओ, मेरे को भी दिखाओ जरा कैसा ट्रैक्टर गाड़ी है आपका। अरे भाई, ये तो बड़ा अच्छा ट्रैक्टर गाड़ी है। देखा बच्चों? और ये तो बहुत सारे और भी खिलौने लेकर आए हैं। निकुंज, किधर देख रहे हो आप? और क्या लेकर आए हो? जल्दी से बोलो। मैंने टीवी। ये जेसीबी गाड़ी। अरे भाई, कितना बड़े वाला जेसीबी ट्रैक्टर गाड़ी। अरे भाई साहब, ये तो मिट्टी की खुदाई करेगा। हा हा हा। लेकिन बच्चों, ये तो देखो, इसका छतरी नहीं है। इसका छतरी अभी ढूंढ कर लाना पड़ेगा। अरे भाई, ये देखो बच्चों, पैरट। ये कितना क्यूट पैरट है ना निहाल? जल्दी से बोलो। सही बच्चे वीडियो को लाइक करेंगे इनकी। और ये देखो, ये एक क्यूट सा चूजा है। चलो चलो बोलो जल्दी से। सही बच्चे भी। लाइक करो, वीडियो को सब्सक्राइब करो। और ये देखो, ये एक पिग एनिमल है। अरे वाह, कितने सुंदर सुंदर खिलौने हैं। लेकिन बच्चों, हमारा जेसीबी गाड़ी का छतरी नहीं मिल रहा है ना निहाल? जल्दी से बोलो। छतरी नहीं मिल रहा। अभी हम इसको ढूंढने जाएंगे। टेन टेन, चलो। अरे हल्क भाई, हमारा ट्रैक्टर गाड़ी का छतरी नहीं मिल रहा है। चलो चलो जल्दी से उसको ढूंढ कर लाओ और अपना ट्रैक्टर गाड़ी स्टार्ट करो। चलो चलो। अरे भाई, ये क्या बच्चों? ये तो ट्रैक्टर गाड़ी ने जीप गाड़ी को टक्कर मार दी है। और बच्चों, पेपर डैडी नीचे गिर गए हैं। चलो चलो, इनको उठाते हैं और इनको घर भेज देते हैं। अरे हल्क, जल्दी से ट्रैक्टर गाड़ी को पीछे तो करो थोड़ा सा। चलो चलो। और ये गाड़ी अब अपने घर जाएगी। पेपर डैडी, यहाँ पर बैठो आराम से। आप तो चोट तो नहीं लगी? अरे चलो, कोई बात नहीं, डॉक्टर से जाकर दवाई ले लेना। ठीक है, चलो चलो, जाओ यहाँ से। बाय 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 बाय। और हल्क, ट्रैक्टर गाड़ी आराम से चलाओ, तुम बहुत तेजी से चलते हो। चलो चलो, ट्रैक्टर गाड़ी स्टार्ट करो, हमें चलना चाहिए। अरे रुको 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 हल्क भाई, रुको रुको। ये देखो, यहाँ पर तो एक टॉय से भरा हुआ डंपर गाड़ी पलट गया है। अरे भाई, कितना बड़ा डंपर गाड़ी, और कितने सारे खिलौनों को लेकर जा रहा था। लेकिन बच्चों, ये क्या? यहाँ पर तो ड्राइवर के ऊपर एक मकड़ी ने अटैक कर दिया है। अरे भाई, चलो चलो हल्क को बुलाते हैं। अरे हल्क, जल्दी से आओ और इस मकड़ी को जल्दी से पीट कर भगाओ यहाँ से। और डंपर गाड़ी में फिर से खिलौनों को लोड कर देंगे। ठीक है, चलो चलो जल्दी से आओ। यहाँ बिशुम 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 बिशुम। बस करो हल्क, ये तो बेहोश हो गई है। और इसको उठाकर दूर फेंको। टेन टेन, वाह, तुम कितने अच्छे हो हल्क। चलो चलो, ट्रैक्टर गाड़ी में बैठो। और बच्चों, मैं इस गाड़ी को लोड करने वाला हूँ। ये देखो, कितना मजा आने वाला है। ये एक ऑटो रिक्शा है बच्चों। और ये एक मिनी कार है। और ये एक मिनी बस गाड़ी है। और बच्चों, ये एक मिनी एरोप्लेन। अरे वाह। और ये एक और ऑटो रिक्शा गाड़ी, एक और मिनी एरोप्लेन। अरे बाप रे बाप, कितनी सारी खिलौने हैं। देखो बच्चों, ये मिनी कार, और ये एक सुपर बाइक, और ये देखो एक और मिनी कार। अरे भाई, मिनी बस गाड़ी। ये कितने सारे खिलौनों को लेकर जा रहा था। और लास्ट में ये मिलिट्री टैंक है। देखो बच्चों, ये कितना तेजी से चल रहा है।
अरे भाई ये तो लोड नहीं हो रहा है। चलो चलो इसको वैसे ही भेज देते हैं। जाओ यहाँ से, बाय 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 बाय। वो गाड़ी चला गया है बच्चों। और अब डंपर गाड़ी को भी भेज देते हैं। चलो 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 चलो, बाय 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 बाय। और बच्चों ये देखो, ये गाड़ी यहीं पर रह गई है, इसको भी उठाकर साइड में रखते हैं। चलो चलो। और हल्क चलो चलो अपना ट्रैक्टर गाड़ी निकालो। अरे रुको रुको हल्क, रुको रुको, ये देखो यहाँ पर तो एक ट्रैक्टर गाड़ी पलट गया है। बच्चों ये तो कलर्स पत्थर की लोडिंग करके डिलीवरी करने जा रहा था और मॉन्स्टर कार ने इसको टक्कर मार दी। ये देखो बच्चों, ये एक रेड कलर का मॉन्स्टर कार है। अरे भाई इसका भी बच्चों एक टायर टूट गया है। अरे बाप रे बाप। और इस वाली गाड़ी का भी बच्चों एक टायर टूटा हुआ है। चलो चलो इनको साइड करते हैं। और बच्चों ये देखो, यहाँ पर ड्राइवर के पैर दबे हुए हैं। ट्रैक्टर गाड़ी को पीछे करते हैं और इनको बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो, ये एक रेड कलर का HMT ट्रैक्टर गाड़ी है और इस ट्रॉली को इसके साथ अटैच कर देते हैं। ठीक है बच्चों। और बच्चों ड्राइवर को उठाकर साइड में बैठा देते हैं। ये देखो, और सभी गाड़ी के टायर्स लगाकर इनको इसके घर भेज देते हैं। अरे वाह, कितना मजा आने वाला है। देखा बच्चों, ये वाला गाड़ी बनकर रेडी हो गया है। चलो चलो जाओ यहाँ से, बाय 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 बाय। और ये देखो, एक ये ग्रीन कलर का मॉन्स्टर कार गाड़ी है, ये भी बच्चों बनकर रेडी हो गया है। टेन टेन। जाओ यहाँ से, बाय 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 बाय। और ड्राइवर भाई अपना लोडिंग करके चले जाना यहाँ से। ठीक है, अभी तुम यहाँ पर आराम करो क्योंकि आपको चोट लगी हुई है। चलो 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 हल्क, चलो चलो। अरे रुको रुको हल्क, देखो यहाँ पर तो एक रेड कलर का हॉर्स आ गया है और इसने बच्चों सभी गाड़ी को उल्टा कर दिया है। देखो जेसीबी गाड़ी भी पलट गया है। और बच्चों ये हाई स्पीड जीप कार और ये ऑटो रिक्शा और बच्चों एक और हाई स्पीड जीप कार को पलट दिया है इसने। ये कितना गंदा है। अरे चलो चलो यहाँ से जाओ, तुम कितने गंदे हो। चलो चलो बाय बाय। और ये देखो बच्चों, ये एक हाई स्पीड जीप कार गाड़ी है। ये देखो, अरे वाह। चलो चलो तुम भी अपने घर जाओ, बाय बाय। और बच्चों ये एक ऑटो रिक्शा गाड़ी है। अरे वाह। ये देखो बच्चों, चलो चलो इसको भी घर छोड़ दे देते हैं। और ये देखो, ये भी एक हाई स्पीड जीप गाड़ी है। अरे वाह, ये कितना सुंदर है। चलो चलो तुम भी जाओ। अरे बाप रे बाप, ये क्या बच्चों, ये तो हमारा जेसीबी ट्रैक्टर गाड़ी का ट्रॉली है, छतरी है बच्चों। ये यहाँ पर घोड़ा लेकर आया होगा। चलो चलो इसको अपनी गाड़ी में लोड करते हैं। और बच्चों ये देखो, ये एक जेसीबी गाड़ी है और बच्चों ये मिट्टी की खुदाई करके लोडिंग करता है। अरे वाह, ये कितना सुंदर गाड़ी है। चलो चलो जाओ यहाँ से, बाय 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 बाय। और ट्रैक्टर गाड़ी हल्क भाई चला लेकर, क्योंकि हमें अपना जेसीबी गाड़ी में लगाना है ये। चलो चलो।